ठंडो पानी गाँव को ठंडो पानी, धार को पानी ठंडो पानी। आज सुबह सुबह मैं और मेरी मम्मी निकल पड़े थे यहाँ पर धारा का पानी लाने के लिए, और हम सब लेकर आ रहे हैं। कपड़े धोने भी उधर ही जाते हैं? आप कपड़े धोने भी उधर ही जा रहे हो? ओके, तो वो पानी नीचे गिरता रहता है तो कहाँ जाता है? नीचे ही? नहीं, वो वही सूख जाता है। अच्छा, ये लोग भी अभी वहाँ पर कपड़े धोने के लिए जा रहे हैं और पीने का पानी लेने के लिए भी जा रहे हैं, क्योंकि गाइस यहाँ पर 2 या 3 दिन में पानी आता है जो गवर्नमेंट सप्लाई से आता है ना, तो थोड़ा मुश्किल है, मगर फिर भी लोग यहाँ पर रह रहे हैं। देखो गाइस, यहाँ पे जो लोग हैं अपने अपनी स्ट्रीट लाइट के लिए सोलर पैनल लगा के रखते हैं घर पे, ताकि रात में यहाँ पे लाइट जलती रहे। हाँ हाँ, वो तो नहीं दिख रहा इतना, ये दिख रहा। चलो ये देखो व्यू पूरा। कैसे कटाव बना हुआ है पानी से पहाड़ों का ना, बिल्कुल सुंदर। और ये मेरा गांव है, मेरा ससुराल, गेंदा फूल, अति सुंदर अति सुंदर। बस बस, उसके आने से पहले सही किया तुमने नहीं तो। गाइस, ये है गंगा की धारा, जो शिव जी के इसमें से निकलती है। धारा नहीं, पहाड़ों का पानी, पहाड़ों की धारा। ये देखो शिव जी भगवान बैठाया तो है। ग्राम टिपरी। ये इस पानी को पीने के लिए शुद्ध है, और आरओ की लोड नहीं, फ्रिज की भी लोड नहीं। फ्रिज, आरओ और क्या कहते हैं, शुद्ध पानी, बिल्कुल ठंडा, एकदम मस्त। पियो और अमर हो जाओ।